हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल में। जैसे आप लोग जानते हैं कि मेरा यूट्यूब चैनल जो है यहाँ पर दवाई के बारे में रिव्यू किया जाता है। जैसे कि आप लोग आज जो दवाई के बारे में रिव्यू करने वाले हैं वो है सर्दी बुखार खांसी। जो सर्दी बुखार खांसी, शरीर बदन में दर्द जिसका हो उसके लिए बहुत ही रोचक दवाई, और इसे लेने से तुरंत ही बीमारी आपको खत्म हो जाएगा। जैसे कि टेबलेट क्लाबम 625 mg, टेबलेट जेरोडोल SP, टेबलेट जिनटेक 300, सिरप मैकबेरी। चलिए, इसे लेने से आपको क्या फ़ायदा है और इसका क्या नुकसान है और इसका कैसे यूज किया जाता है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, ये सब के बारे में जान लेते हैं। तो चैनल में नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी दबा दीजिए ताकि इसी तरह नया नया वीडियो आपको मिलता रहे। जैसे टेबलेट क्लेबम की बात कर लेते हैं। ये टेबलेट क्लेबम, इसमें एमोक्सिसिलिन 500 mg और क्लेवेनेट एसिड 125 mg। एमोक्सिसिलिन एक एंटीबायोटिक दवा है और क्लेवेनेट एसिड जो बैक्टीरिया को मारने वाली, करने वाली दवाई है। इसे दोनों साथ में लेने से आपकी जो गले खराश की जो बैक्टीरिया है वो किल करेगा और इसे मारेगा। जैसे टेबलेट जेरोडोल SP की बात कर लेते हैं। जेरोडोल SP जो है, इसे लेने से आपको शरीर में दर्द, बुखार आदि का समस्या का माने ख़त्म हो जाएगा। और टेबलेट मोन्टिना L, इससे आपके जो गले में खराश रहता है उसकी समस्या को दूर करेगा। और सिरप मैकबेरी जो है आपकी कफ को जो है वो आहार करेगा और सूखा रहेगा तो उसको भी इलाज करेगा। तो इसका लेने का नियम जान लेते हैं। जैसे टेबलेट क्लेबम और टेबलेट जेरोडोल SP, ये दोनों साथ में, और इसके साथ में जिनटेक 300 mg का दिन में 2 बार ले सकते हैं। तीनों एक एक करके सुबह शाम ले सकते हैं। और मोन्टिना L सिर्फ रात में लीजिए। और सिरप मैकबेरी दिन में 3 बार ले सकते हैं 10 ml करके। और इसे लेने से आपकी बहुत सारी परेशानी का दूर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अंत तक बने रहिए और वीडियो का एंजॉय कीजिए।